हाय, तो मैं आज आपके साथ अपनी फेवरेट कॉफ़ी की रेसिपी शेयर करती हूँ। तो लेट्स स्टार्ट द रेसिपी। तो सबसे पहले 2 चम्मच कॉफ़ी, थोड़ी-सी चीनी, पानी डाल के ना इसे अच्छी तरह से फेंटते हैं। मैं ना कम से कम 5-7 मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से मिक्स करती हूँ। लोग कहते हैं सिर्फ़ उनकी कॉफ़ी 1 मिनट में बन जाती है। भाई मुझे पता ही नहीं वो कॉफ़ी कैसे बनाते होंगे, बट दिस इज़ माय फेवरेट रेसिपी। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा-सा दूध डालना है, गरमा-गरम दूध डालना है, क्योंकि ठंड में तो गरम ही बेटर है वरना ज़ुकाम हो जाएगा। उसके बाद ना इसके ऊपर एक्स्ट्रा कॉफ़ी डाल देना है एंड दैट्स इट, यू आर गुड टू गो। मतलब ये वाली कॉफ़ी मेरी फेवरेट है। वैसे आपको क्या पसंद है, चाय या कॉफ़ी? मुझे तो कॉफ़ी किसी भी टाइम दे दो ना, मैं हर टाइम ही पी सकती हूँ। चलो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।